वर्षा दिने घरे घरे थंडा काश जोर लगी रही पिलांठार नहीं वयस्क जाए समस्ते सबू स्वास्थ्य समस्या आक्रांत तेज एसबू किपरि मुक्ति पाइबे एने स्वास्थ्य विशेषज्ञ सहित अधिक आलोचना करिसेंती आम प्रतिनिधि कालीचरण रंजित। वर्तमान समय रे थंडा ज्वर गोटे सबु जगार देखा मिलूँ थंडा ज्वर काश ता सहित जो भली भाव में दिन को दिन यह बढ़िबारे लगी कहीं वर्तमान ये थंडा ज्वर बढ़ुची ए नहीं अधिक आलोचना करवा आयुर्वेदिक रे यार केमिति कौन चिकित्सा रही आम सहित अच्छा कविराज मनोज दास अच्छा सार आपण को कनक न्यूज की स्वागत करेंगे। नमस्कार सार वर्तमान समय रे गोटे देखापी मिलूँ थंडा ज्वर सार सबुठी देखापी मिलूँ आ थंडा ज्वर अधिक दिन पर्यंत रोचे ए सार आयुर्वेदिक यार चिकित्सा केमिति रही एबे कोरोना पीरियड पर ठारू थंडा ज्वर श्वास जनित रोग एगुराक अहेतुक भाव में वृद्धि पाउछि। यार मुख्य कारण है हजम शक्तिर नष्ट तापर इम्यूनिटी पावर बॉडी रू कमी जाउछि। तेणु यापाई सब आयुर्वेद शास्त्र में बहु औषध सब व्यवस्था रही जमती प्रतिदिन ठंडा हाँवाई च्यवनप्राश भल च्यवनप्राश आप खाईपर सका 2 चामच संध्यार 2 चामच एवं हजम शक्ति टाक ठीक ठाक करेंगे। हजम ठीक ठाक रहिले कफ आ देहरे जमीब ना कफ न जमिले ठंडा परिमाण आपको कमी। सर विशेषकर देखिए छोट पिला जो मैंने रोचंती से ठंडा ज्वर हेले केमती कौन चिकित्सा रही छोट पिला हेले ठंडा ज्वर हेले आमे प्रतिदिन अभ्यास करी तुलसी पत्र 2 चामच महू 1 चामच सकाळे संध्यारे सेवन करिया को देले पिलार ठंडा ज्वर कमिज एवं बॉडी रे गोटे नेचुराली इम्यूनिटी पावर बढ़िबो जाफल ठंडा ज्वर हेले भी मध्य सी ताकू प्रतिरोध करि परिबो। सर ये ठंडा ज्वर वर्तमान जो बढ़ुची ये जो चिकित्सा रही चिकित्सा माध्यम जन जब चिकित्सा आप जो भाई भाव में कहते या जन आपणब केते दिन पर सर ये ज्वर भल हम देखु आयुर्वेद शास्त्र तो बहु औषध अच्छी जोटा को खाइले इमिडिएटली ठंडा ज्वर ये सब कमी जीव किंतु रेगुलर बेस रे खाइले आप 7 दिन 10 दिन भितर ठंडा ज्वर आप कंट्रोल आसो आ नेचुराली आसो कौन साइड इफेक्ट रही धरतु आप कौन एलोपैथी औषध खाई दौरान खाइला पर कफटा सुखीगला लंग्सटा सुखीगला फल आपण अन्य डिजीज भी बाहर कन्स्टिपेशन है किंतु आयुर्वेद रे सेमती ना से कफटा को लंग्स रु पूरा पूरी बाहर कर मुंडरू जहाँ सिंगाणी फिंगाणी सब थी छिंक द्वारा बाहर करदेव। सर ये पागर परिवर्तन गोटे एमती देखा मिलूँ कहीं सर वर्तमान समयटा कहीं थंडा ज्वर अधिक रोचे वर्तमान एक ऋतुर परिवर्तन बोलिए बोलिए गोटे आम वर्षा दिन रु शीत दिन आड़ को गति करुचे गोटे क्लाइमेट टेम्परेचर भ्यारी करुचे एबे तो वर्षा शीत किसी जना पड़ू ना